हम ऋषिकेश गए थे एक ट्रेकिंग के लिए। वहाँ हमारे पास बहुत सारा टाइम था तो हमने सोचा कि क्यों ना राफ्टिंग की जाए, और फिर हमारा राफ्टिंग चालू हो गया। एक दो रैपिड के बाद नॉर्मल सा पानी आया, उसमें हमारा जो लीडर था उसने बोला कि कूद जाओ ताकि आपको कॉन्फिडेंस आ जाए। पानी में कूद गए, मजा किया और फिर से हमारा राफ्टिंग चालू हो गया। बाद में एक खतरनाक रैपिड के दौरान जो लीडर था उसने बोला कि पानी में खुद से कूद जाओ। तो मैंने बोला कि यार खुद से क्यों कूदना है। मैंने उसी टाइम सोचा कि ये एक ही बार लाइफ में एक्सपीरियंस में कर रहा हूँ तो क्यों ना और उसको एडवेंचरस किया जाए। मैं और मेरा दोस्त उस डेंजरस से रैपिड में कूद गए। तब मेरे पूरे मुंह में ऊपर से पानी जा रहा है, मेरे को कुछ समझ रहा नहीं था। एक